अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से ठीक ठाक होंगे। आज का जी हमारा सफ़र शुरू हो रहा है मुजफ्फराबाद के लिए। नीलम वैली को एक्सप्लोर करेंगे आगे सीरीज़ में। तो अभी हैं इस टाइम हम फैज़ाबाद स्काईवेज टर्मिनल पर। तो ये पीछे हमारी गाड़ी है, तकरीबन 10 मिनट बाद ये अभी इधर से निकलने वाली है। तो इंशाल्लाह इसमें हम मुजफ्फराबाद पहुँचेंगे और उधर से आगे के सारे सीन इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे। रावलपिंडी से निकले हुए जी हमें तकरीबन 2.5 से 3 घंटे हो चुके हैं और हमारा अभी ये फ़र्स्ट डे हुआ है ख्वाला से तकरीबन 10 मिनट पहले। तो हमारा सफ़र अभी कंटिन्यू हुई है। तो आगे उम्मीद है मज़ीद 1.5 घंटे तक हम आगे मुजफ्फराबाद, घंटे या 1.5 घंटे तक मुजफ्फराबाद पहुंच जाएंगे। इधर अभी स्टे किया थोड़ी देर के लिए, 10-15 मिनट के लिए। वो पीछे हमारी गाड़ी खड़ी हुई है। तो ये जगह का व्यू भी है, आप चेक करें।
मुजफ्फराबाद पहुंच के आगे हमारा सफ़र नीलम वैली की तरफ कंटिन्यू है। तो अभी हमने ना फर्स्ट स्टॉप लिया धानी वाटरफॉल पे, जो कि वो पीछे आबशार आपको नज़र आ रही है। ऐसा सच ये कोई बहुत बड़ी आबशार नहीं, एक छोटी सी आबशार है। इसके मैंने क्लिप्स लिए हैं, आप वीडियो में आगे देखें। तो पानी इसके नीचे ना काफ़ी गंदा है, वो ऐसे तालाब से बनाए हुए हैं ना इन्होंने, तो उसमें काफ़ी गंदा पानी है। ये जी अभी हम पहुँचे हैं LOC पे, पाकिस्तान और इंडिया की LOC। ये सामने आप जो देख रहे हैं, ये सामने गांव इंडिया की तरफ है और ये नीचे दरिया, इसके इस साइड पाकिस्तान ये, और ये सामने इंडिया। और ये जो नीचे ब्रिज नज़र आ रहा है, ये इसकी भी एक साइंस आज मुझे समझ आई है। इस पे ना ये सेंटर में वाइट कलर की लाइन लगी हुई है। ये गाड़ी वाले भाई बता रहे हैं कि इसके ये भी हाफ डिवाइड हुआ हुआ है, पुल भी आधा इंडिया के साइड और आधा पाकिस्तान के साइड। और ये सामने आपको इंडिया का फ्लैग नज़र आ रहा होगा। ये सामने सारा ना मकबूजा कश्मीर इंडिया के जो कब्ज़े में इलाका है सारा। और इस साइड ये अभी हम सब पाकिस्तान वाली साइड पे खड़े हैं।
तो जी फाइनली अभी हम कुटन वैली पहुंच चुके हैं। ये पीछे आपको नज़र आ रहा होगा हमारा रेस्ट हाउस, जिधर अभी हम रुके हैं। ये सारे एरिए में ना इसी तरह के ये गेस्ट हाउस बने हुए हैं और बहुत ही प्यारी जगह है। पहाड़ों के दरमियान बहुत ही प्यारी वादी कुटन वैली। देखें जी दरख्त मतलब नाशपातियों के और बहुत ही अच्छे अच्छे फल लगे हुए हैं इधर। और साथ ही आज का व्लॉग यहाँ पर एंड करते हैं।